एक हरे रंग का चंचल तोता था। वह पूरे गांव में अपनी मीठी आवाज और मजेदार बातों के लिए मशहूर था। लोग कहते थे, ये तोता तो बिल्कुल इंसानों की तरह बोलता है। एक दिन गांव का छोटा बच्चा रो रहा था क्योंकि उसकी पतंग पेड़ पर अटक गई थी। तोते ने देखा और तुरंत उड़कर वहां पहुंचा। उसने अपनी चोंच और पंखों से धक्का देकर पतंग नीचे गिरा दी। बच्चा हंस पड़ा और बोला, धन्यवाद मेरे प्यारे दोस्त। उस दिन से तोता सिर्फ बोलने वाला नहीं, बल्कि सबका सच्चा मददगार दोस्त बन गया।